बारे में, तो वो बोले हमको पता है, सब कुछ है, आप लोग निफिकी रहिए, आप लोग का नियोजन जल्द से जल्द हो जाएगा। तो हम लोग सोचे सर, वो तो हमको 17/7/2019 को डीएम साहब भी बोले, फिर 10 दिन के बाद बोले आने के लिए, तो 10 दिन के बाद भी हम लोग गए, तो बोले कि और 1 महीना वेट कर लो, इसके बाद हो जाएगा। तो ये करते करते सर हम लोग का नियोजन कब तक होगा वो आप स्पष्ट हमको बताइए। तो वो बताए कि देखिए अभी बाढ़ की स्थिति मधुबनी में बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे त्रास भी बहुत ज़्यादा है। 2-4 जगह का ब्लॉक का नाम बताए कि वहाँ पे आप लोग जाके खुद चेक कीजिए कि किस तरह से वहाँ की घटना घटित है। तो अभी हम लोग ये क्या कहते हैं, इस कार्यपालक सहायक से संबंधित कोई भी फाइल को अभी हम लोग नहीं ले सकते, ठीक है। अभी हम लोग सिर्फ ये क्या कहते हैं बाढ़ से संबंधित फाइल को देख रहे हैं। तो बोले सर कब होगा हम लोग का काम स्टार्ट होगा, तो वो बोले कि आप लोग 15 तारीख तक आप लोग का काम नहीं होगा, 15 तारीख के बाद से 16 तारीख से आप लोग की काम में हम लोग गिर जाएंगे। तो यानी ये आश्वासन हम अगर पुनः बाढ़ नहीं आया तब। हाँ, दूसरी बात वो भी बोले अगर बाढ़ नहीं आई तो 15 तारीख के बाद हम दे देंगे, अगर बाढ़ आ गए तो फिर 15 तारीख को भी हम नहीं देंगे। इतना करने के बाद हम लोग को आश्वासन दिया गया। तो हम लोग बोले सर लिखित दे दीजिए, तो लिखित देने के लिए तो कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन तैयार नहीं होते हैं, वो आप लोग का। हाँ, इसके बाद हम ये भी बोले सर अगर मधुबनी में बाढ़ से जितना क्षतिग्रस्त है व्यक्ति, उससे ज्यादा हमारे 2018 का फाइनल मेरिट लिस्ट में 1586 स्टूडेंट भी डिप्रेस में है सर। उन लोग का जितना डिप्रेशन में है उससे ज्यादा हमको नहीं लगता है कहीं पे होंगे। यहाँ का सर जितना पारदर्शिता के साथ एग्जाम लिया गया शायद कोई जिला में नहीं लिया गया, इसलिए हम लोग को जल्द से जल्द नियोजन किया जाए। बोले आप लोग निफिकी रहिए, आप लोग का कोई पैनल भी कैंसिल नहीं कर सकता है। ये बात नहीं बोले क्योंकि सर जो जिला पीछे किया माने होने के बाद सब जिला दरभंगा का या सीतामढ़ी पटना तो ज्वाइनिंग करवा दिया। मुजफ्फरपुर का देखिए ना, मेरे जानकारी इतना आप लोग बोल सकते सर। लेटर वाला जो बोल रहा है। हाँ, इसके बाद हाँ दूसरी बात हम ये भी बात बोले तो सर आपको 5 अक्टूबर 2018 को पुनर्नियोजन कार्यपालक सहायक का आपने साइड पे डाले थे, ठीक है। इसमें से आपने 23 कार्यपालक का पुनर्नियोजन किया, फिर आप 27/7/2019 को फिर आप साइड पे डाल दिए पुनर्नियोजन से संबंधित कार्यपालक साइड। सर अब जब पैनल में आप कोई है ही नहीं तो फिर आप क्यों डाल दिए? तो बोला वो कुछ नहीं है, अगर कोई बचा उचा स्टूडेंट होगा तो वो उसको भर सकता है, बस इतना बात हुआ, उससे ज्यादा। ये 2018 से उसको कोई लेना देना मतलब अभी बाढ़ का काम चल रहा है, हाँ। ध्यान है पैनल नहीं तो वो भी वो बोले हैं मानवता हमको पहले देखना पड़ेगा। वो बोले एडीएम साहब पहले हमको मानवता देखना पड़ेगा, नियोजन आप लोग का 100% होगा। आप बाढ़ में फंसे हुए हैं, फिर 70 को कैसे आप लेटर डाले? यहाँ पूछ के क्या आप साबित कर रहे आप हैं? बोल रहे हैं अंदर आप गए थे जो गए हैं उनसे तो पूछ रहे हैं। जो अंदर गए तो सवाल मत जाइए आदमी पे, आप क्या कर रहे हो कहीं? या तो फिर जो अंदर गए आश्वासन का जो आप बोलिए पहले आप कहने का चाह आप बोलिए। हाँ छोड़िए आप कहाँ थे भैया? आपको हम मैसेज छोड़ते थे।